दादा रे, नहीं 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 नहीं। अब ये शेर गाड़ी से बचने के लिए इधर उधर भागता है, तभी उस बंदर की गाड़ी फंस जाती है। साले को छोड़ूंगा नहीं। शेर धीरे धीरे गाड़ी की तरफ आता है। शेर को पत्थर लग जाता है कि तभी तेरी बहन का आज के बाद नहीं बैठू। शेर थक कर पहिया के ऊपर बैठ जाता है। अब वो बंदर को पकड़ने की कोशिश करता है कि तभी मम्मी रे, बाप रे, अरे दादा रे, नहीं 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 नहीं। वो किसी तरह से रुकता है कि तभी उसकी पहिया निकल जाती है। अब तो शेर पहिया के ऊपर बैठकर कहता है, खराब हो जाएगा, मैं अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। दोस्तों इसके आगे का पार्ट चाहिए तो एस या नो में बताना। अब आए ना लाइन पे।